मैं फिर अज जड़ा ना तंग आ के मैं क्या हुण यारां नूं ते पता नहीं की होना कुछ कि नहीं होना, तो मैं फिर अज छापा मार लिया जे। पर छापा मारिया दे नाल ही मैनूं शाक होया कि मेरे आउण तो पहिलां जिहड़ा है वो जनाब काशिफ साहब भी अपने हन जिहड़े कि हाफिज़ साहब की दुकान दे विच तफसीली जायज़ा लै रहे ने, शावां को पसंद कर रहे ने, कोई वेख रहे ने म्यार हाफिज़ साहब दा कि हाफिज़ साहब की करते ने।